ଏଇଠି ଏକର କର ହଁ ଚଲି ମହାନଦୀକୁ ନେଇ ମହାବିବାଦ ଦେଖାଯାଇଛି। ମହାମୁହିଁ ହୋଇଛନ୍ତି ଛତିଶଗଡ଼ ଏବଂ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଏବଂ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର ମଧ୍ୟ ହସ୍ତକ୍ଷେପ କରିଛନ୍ତି। ଏ ସମ୍ପର୍କରେ ବିସ୍ତୃତ ଭାବେ ଆଲୋଚନା କରିବା ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ରମନ୍ତ୍ରୀ ଧର୍ମେନ୍ଦ୍ର ପ୍ରଧାନ। ପ୍ରଥମେ ଜାଣିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବି ଯେ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଯୁକ୍ତି କରୁଛନ୍ତି ଯେ ଯେହେତୁ ଛତିଶଗଡ଼ ବିଦେଶ କରୁଛି ତାର ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବ ହୀରାକୁଦ ଦେବୀଙ୍କର ପାଣି ଫ୍ଲୋ କମିବ, କିନ୍ତୁ ଛତିଶଗଡ଼ ସରକାର କହୁଛନ୍ତି ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଜଳସମ୍ପଦ ମନ୍ତ୍ରୀ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଯେ କୌଣସି ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ, ପ୍ରକୃତରେ କ'ଣ ଏକଚୁଆଲି କିଏ ଠିକ୍ କହୁଛି କିଏ ଭୁଲ କହୁଛି ଏବଂ ଆସେସମେଣ୍ଟ କ'ଣ? ଦେଖନ୍ତୁ ଭୁଲ ଠିକ୍ ତ ଆଲୋଚନା ପରେ ଜଣାପଡ଼ିବ, କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଶାର ଯେଉଁ ଆଶଙ୍କା ଓଡ଼ିଶାର ଯେଉଁ ମନ ଭିତରେ କଥା ଅଛି ଯେ ଛତିଶଗଡ଼ର ଉପରମୁଣ୍ଡରେ ଯଦି ଗୁଡ଼ିଏ ବନ୍ଧ ବନ୍ଧା ହୋଇଯିବ ତାହେଲେ ଆମକୁ ଯେଉଁ ନିରନ୍ତର ପାଣିର ସ୍ରୋତ ଆମର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି ସେଗୁଡ଼ିକ ବନ୍ଦ ହୋଇଯିବ, ଏ ଶଙ୍କା ଯୁକ୍ତିଯୁକ୍ତ, ତାକୁ ମୁଁ ଅସ୍ୱୀକାର କରୁନି। ଏ ଶଙ୍କାକୁ ସମାଧାନ କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ, ଏ ଶଙ୍କା ଉପରେ ସ୍ପଷ୍ଟତା ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ସ୍ପଷ୍ଟତା ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଉଭୟଙ୍କୁ ବସିକି ଆଜି ଭାରତୀୟ ସମ୍ବିଧାନ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ଭାରତୀୟ ବିଧି ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ଯେଉଁ ମୂଳ ସତ୍ୟ ଅଛି ଆପୋଷ ଆଲୋଚନା ମାଧ୍ୟମରେ ୟା ବିଷୟରେ ସ୍ପଷ୍ଟତା ତିଆରି କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଆଜିର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି, ଓଡ଼ିଶାରେ ବୁନ୍ଦିଏ ବି ପାଣି ନ କମୁ ଯାହା ଆମର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି, ଆମର କୃଷି ପାଇଁ, ଆମର ପିଇବା ପାଣି ପାଇଁ, ଆମର ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ବିକାଶ କାମ ପାଇଁ, ଏଥିରେ ବିଲକୁଲ ଓଡ଼ିଶାର ପାଣିକୁ ଓଡ଼ିଶାର ଅଧିକାର, ଓଡ଼ିଶାର ଗୋଟେ ନ୍ୟାର୍ଯ୍ୟ ହକ୍, ଏଥିରେ ବୁଝାମଣା ହେବା ଉଚିତ ନୁହେଁ। ଏହା ପାଇଁ ଓଡ଼ିଶାର ଯେଉଁ ଆକାଂକ୍ଷା ଅଛି ଇଏ ଯୁକ୍ତିଯୁକ୍ତ, କିନ୍ତୁ ଇଏ ସମାଧାନ ଏହାର ଶଙ୍କାର ସମାଧାନରେ ପରିଣତ ହେବ ଯଦି ଏହା ଉପରେ ସ୍ପଷ୍ଟତା ତିଆରି ହେବ, ଏହା ପ୍ରତି ଆଲୋଚନା ହେବ। ମୁଁ କହୁଥିଲି ଆସେସମେଣ୍ଟ କଥା, ଆକ୍ଚୁଆଲି କ'ଣ ଆସେସମେଣ୍ଟ, କେତେ ପାଣି ଫ୍ଲୋ ହେଉଛି, କେତେ କମିବ, ଯେଉଁ ତଥ୍ୟ ମଧ୍ୟ ରାଜ୍ୟ ସରକାରକୁ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ପଚାରୁଛୁ ସେ ତଥ୍ୟ ତାଙ୍କ ପାଖରେ ନାହିଁ, ଏମିତି କିଛି ଆସେସମେଣ୍ଟ ହୋଇଛି କି ସିଡବ୍ଲ୍ୟୁସି ପକ୍ଷରୁ କିମ୍ବା ଛତିଶଗଡ଼ ପକ୍ଷରୁ ଯେ କ'ଣ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବ? ଦେଖନ୍ତୁ ଏ କଥା ଗୁଡ଼ିକରେ ତିନୋଟି ସଂସ୍ଥାର ଭାଗିଦାରୀ ଅଛି, ସମ୍ବନ୍ଧିତ ରାଜ୍ୟ ସରକାର, ଏଠି ଦୁଇଟି ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଅଛନ୍ତି, ଓଡ଼ିଶା ଆଉ ଛତିଶଗଡ଼। ଛତିଶଗଡ଼ କହୁଛି ଏହାର କୌଣସି ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବନି, ଆମେ ଯୁକ୍ତି ଅନୁସାରେ କହୁଛୁ, କିନ୍ତୁ ବାସ୍ତବିକ ରୂପେ ଯାହା ସମୀକ୍ଷା କଲାବେଳେ ଜଣାପଡ଼ୁଛି ଯେଉଁଟା ଚୁକ୍ତି ଅନୁସାରେ ବିଧି ବ୍ୟବସ୍ଥା ଅନୁସାରେ ଯେଉଁଟା ପରମ୍ପରା ଅଛି ତାକୁ ଉଲ୍ଲଂଘନ କରିକି ଛତିଶଗଡ଼ କାମ କରୁଛି। କିଛିଦିନ ପୂର୍ବେ ଆନ୍ଧ୍ର କରିଥିଲା, ଏବେ ଛତିଶଗଡ଼ କରିଲା, ତଳମୁଣ୍ଡ ରାଜ୍ୟ ଭାବେ ଓଡ଼ିଶା ତା'ର କ୍ଷତି ହେଉଛି, ଓଡ଼ିଶା ତା'ର ପ୍ରଭାବିତ ହେବ, ଏ ଶଙ୍କା ଯୁକ୍ତିଯୁକ୍ତ। ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ତଥ୍ୟ ଉପସ୍ଥାପିତ କରିବା ଦରକାର, ଭାବନାତ୍ମକ ବିଷୟ ତା ଜାଗାରେ ଠିକ୍, ଏହାର ରାଜନୈତିକ ପଟୁ ଥାଏ, ପୁଟ ଥାଏ, ରାଜନୈତିକ ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ ଥାଏ, ଏଥିରେ କୌଣସି ଦ୍ୱିମତ ନାହିଁ, ସେଟା ପ୍ରଜାତନ୍ତ୍ର ସବୁ ଲୋକମାନଙ୍କର ଅଧିକାର ଅଛି ନିଜ ନିଜ ଢଙ୍ଗରେ ତାକୁ କହିବା ପାଇଁ, ତାକୁ ସ୍ୱୀକାର କରୁଛନ୍ତି। କିନ୍ତୁ ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ଯେଉଁ ବନ୍ଧୁମାନଙ୍କ ହାତରେ ଅଛି ଦୁଇଟି କଥାର ଟିକେ ସ୍ପଷ୍ଟତା ଆମ ଭିତରେ ହେବା ଦରକାର, ଗୋଟିଏ ଦଳ ଆଉ ଗୋଟିଏ ସରକାର। ସରକାର ଯେଉଁ ବନ୍ଧୁମାନେ ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ୟା ଉପରେ ଓଡ଼ିଶା ଲୋକଙ୍କର ସ୍ୱାର୍ଥ ପାଇଁ ସଠିକ୍ ତଥ୍ୟକୁ ଆଣିବା ଦରକାର। ଇଏ ତଥ୍ୟ କେତେବେଳେ ଜଣାପଡ଼ିବ? ଗତ 29 ତାରିଖରେ ଯେଉଁ CWC ମଧ୍ୟସ୍ଥିତା କରିକି ବୈଠକ କରେଇଲା, ଯେଉଁ ବୈଠକରେ 1983 ସର୍ତ୍ତ ଅନୁଯାୟୀ, ଚୁକ୍ତି ଅନୁଯାୟୀ ଯେଉଁ କଥା ଥିଲେ ଯେ ଗୋଟିଏ ଜଏଣ୍ଟ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ କମିଟି ବସିବ, ତା ଉପରେ ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ଜଏଣ୍ଟ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ କମିଟି ବସୁ, ଛତିଶଗଡ଼ ତଥ୍ୟ ସବୁ ଦେଉ, ଯେତେ ଯେତେ ଛୋଟ ବଡ଼ ବନ୍ଧ ମନୁଷ୍ୟ ସବୁ ତଥ୍ୟ ଦେଉ, ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ମାଗିଲେ ଠିକ୍ କଥା ବି କହିଲେ, ଓଡ଼ିଶାର ମୁଖ୍ୟ ସଚିବ ଆଉ ଜଳସମ୍ପଦ ବିଭାଗ ସଚିବ ଏମାନେ ଥିଲେ, ଏମାନଙ୍କର ଦାବି ଯୁକ୍ତିଯୁକ୍ତ। କିନ୍ତୁ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା କ୍ଲିୟର କରିନାହାନ୍ତି, ଜଏଣ୍ଟ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ବୋର୍ଡକୁ ନେଇକି ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଓଡ଼ିଶା ସରକାର ତାଙ୍କ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ କ୍ଲିୟର କରିନାହାନ୍ତି। ଏଇଟା ତ ଓଡ଼ିଶା ସରକାରଙ୍କୁ ସେତିକି ତ ଆମର ମତ ନା, ଆପଣ ତଳମୁଣ୍ଡର ରାଜ୍ୟ, ଆମେ ତଳମୁଣ୍ଡର ରାଜ୍ୟ, ତଳମୁଣ୍ଡର ଦାବି ସୁରକ୍ଷିତ, ଇଏ ଓଡ଼ିଶା ଛତିଶଗଡ଼ର ବିଷୟ ନୁହେଁ, ମୁଁ ଏଠି ଆନ୍ଧ୍ର ଆଉ ଓଡ଼ିଶା କଥା କହିବି, ତାମିଲନାଡ଼ୁ କର୍ଣ୍ଣାଟକ କଥା ଅଛି, ମହାରାଷ୍ଟ୍ର କର୍ଣ୍ଣାଟକ କଥା ଅଛି, ଆରମ୍ଭ ଏଇଟା ହିଁ ପ୍ରଥମ ପାହାଚ, ସମାଧାନର ବାଟ ହିଁ ଜଏଣ୍ଟ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ବୋର୍ଡ। ସମ୍ବିଧାନ ବ୍ୟବସ୍ଥାରେ ରାଜ୍ୟର ଅଧିକାର ହେଲା ପାଣି, ପାଣି ସମ୍ପର୍କରେ ବିବାଦ ଆପୋଷ ଆଲୋଚନାରେ ହିଁ ହେବ, ନହେଲେ ଟ୍ରିବ୍ୟୁନାଲ ହେବ, ଜେଜିଟି ମଞ୍ଚ। ଦ୍ୱିତୀୟ ପ୍ରସଙ୍ଗ ହୋଇଥିଲା ଯେ ଯେଉଁଭଳି ଭାବେ ରାଜ୍ୟ ସରକାର କହୁଛନ୍ତି ଆମେ ତଥ୍ୟ ପାଇବୁ ଯେମିତି କିଲୋ ପ୍ରକଳ୍ପ ସମ୍ପର୍କରେ, କିନ୍ତୁ ଚିଠି ଅଛି, ଚିଠି ସେମାନେ ଦେଇଛନ୍ତି ବୋଲି ଛତିଶଗଡ଼ ସରକାର କହୁଛନ୍ତି, ଚିଠି ସୋ ବି କରୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ରାଜ୍ୟ ସରକାର କହୁଛନ୍ତି ଯେ ଚିଠି ପାଇନ, ପ୍ରକୃତରେ ଏଠି ସମସ୍ୟାଟା କେଉଁଠି ରହୁଛି? ଯେତେବେଳେ ଜଣେ ଲୋକ ଜାଣିବୁଝିକି ଶୋଇଥିବ, ଯେଉଁ ଆମର ଓଡ଼ିଆ ଭାଷାରେ ଢଗ ଅଛି ନା, ଚେଇଁ ଶୋଇଥିବ ଯେ ତାକୁ ଉଠେଇବ କିଏ, ଏଇଟା ତ ପିଲାଳିଆ ବି କଥା। 1906 ମସିହାରେ ପ୍ରକଳ୍ପ
आरंभ है नौ मसीह टीएससी तत्कालीन केन्द्र सरकार कांग्रेस नेतृत्वधीन तत्कालीन कांग्रेस सरकार समय टीएससी अनुमति देला ओडिशा सरकार कहते आम सांग किसी करेस्पंडेन्स है आमको ना छत्तीसगढ़ जनइला ना तत्कालीन कांग्रेस सरकार आमको जनइला ये कथा कहते कि तथ्य बाहर को आसी जो थे कि ओडिशा सरकार अधिकारी मानकर करेस्पंडेन्स प्रमाणित ओडिशा सरकार जानते हैं ए कथा को केलो प्रकल्प हम एक उन्नीस तेयासी मसीह चुक्ति बनिकी सर सर दुई हजार छ नौ मसीह कथा को दुई हजार षोह जो बंधु मैंने उठाऊ आम तो दायित्व नु जो बंधु मैंने दायित्व थे से आज कौन चिट्ठी पाइबु न पाइबु सब कथा प्रहेलिकार अच्छा मो मत सब सब सांकेतिक प्रतिभा अर्पा भाई साजर प्रोजेक्ट को लेकिन गोटे बिवाद स्थिति बेसी देखा दीजिए राज्य सरकार बेसी विरोध करते अर्पारे सेभेन इरीगेसन प्रोजेक्ट करने छत्तीसगढ़ सरकार निष्पत्ति केन्द्रमंत्री बजार कहते हैं एप्रुभाल ना बर्तमान से कन्स्ट्रक्शन बंद हम कि लेकिन आगे जो बिवाद कर राज्य सरकार दावी कर कन्स्ट्रक्शन बंद हो केन्द्र सरकार कहे एप्रुभाल मिले ना कौन आगे रहा सरकार ट्रिब्युनाल को दरकार आईन अनुजाई आकट करवा दरकार जोटा कि केन्द्र सरकार भी स्वीकृति स्वीकार कर सारी जे टेक्निकल एडवाइजरी कमिटी बिना अनुमति छत्तीसगढ़ एकतरफा भाव जो भाई भाव तेले आंध्र प्रदेश पोलाभरम प्रकल्प को एकतरफा भाव निर्माण करला ये प्रकल्प को शेष बेल तो तत्कालीन केन्द्र सरकार चुप रहा आगे उचिते आज केन्द्र सरकार स्पष्ट भाव कही यार अनुमति उचित है छत्तीसगढ़ को ये कम निवृत्त करने ट्रिब्युनाल को जाइए विधि अनुसार आकट करने दरकार ओडिशा सरकार से कम कर जो तृतीय प्रकल्प कथा जब कह तमिला प्रकल्प तार जलधारण क्षमता बढ़ावाई रविशंकर डैम रु समय छपन किलोमीटर गोटे केनाल पाने योजना करते तार डीपीआर देखते अंटी है प्यारी महानदी संजयकरण दुईटा डीपीआर से दुई हजार षोह ओडिशा सरकार को पठाई ओडिशा सरकार विरोध करते नुआ प्रकल्प काम आरंभ होना या को लेकिन कौन आप मत रही आप जो या द्वारा प्रभाव पड़े ओडिशा उपर बोली कहते तो ताकि आप किसी स्वर रही देखो एवं केन्द्र सरकार मो पाखे जहाँ तथ्य तंदुला प्रकल्प को स्वीकृति देना मना करा प्रभावित हो कथा को स्पष्ट भाव तंदुला संपर्क में आज सीडब्ल्यू सी एक कथा को स्पष्ट कर सारी अन्य प्रकल्प विषय मो पाखे तथ्य ना प्रारंभिक अवस्था अच्छी कि मोर आज मत ओडिशा सरकार छत्तीसगढ़ को छोट बड़ जो सब डैम तथ्य मागिंट से सब तथ्य आसवा दरकार छत्तीसगढ़ सरकार तक कही सीडब्ल्यू सी पाखे पंद्रह दिन भर जोगे देवे ओडिशा सरकार से तथ्य को लेकिन सीडब्ल्यू सी मध्यस्थत जो कथा छिड़ी थी प्रारंभिक अवस्था तो जहाँ मो पाखे खबर ओडिशा मुख्य शासन सचिव भी हाँ भरे थे जॉइंट मैनेजमेंट कमिटी पर पुणी परवर्ती अवस्था बोलते राज्यर मुख्यमंत्री सागर परामर्श करते कि मुख्यमंत्री ना जो मैंने शासन व्यवस्था चलाउंटे आलोचना होती है से आलोचन से पुणी कहले ना ना मत समय दि जाओ मुझे राज्य सरकार को पचारिके कह ये प्रकार विचित्र स्थिति राज्यर मुख्य शासन सचिव प्रधान मुख्यमंत्री को प्रतिनिधित्व करेंगे राज्य शासन को करेंगे यदि सीए पुणी दिल्ली मीटिंग रु फेरी आसिकी ये किसी कथा कहले जे ना ये सब शर्त थी दरकार ये तो प्रशासनिक व्यवस्था गुड़िक नुह प्रशासनिक दायित्व पदक्षेप ये ऑब्जेक्टिव हवा दरकार बाकी राजनीति तो सब्जेक्टिव हुए दुईट गुरुत्वपूर्ण अभियोग अच्छे छत्तीसगढ़ सरकार को विरोध गोटे इरीगेशन प्रोजेक्ट ना दुई हजार हेक्टर सीडब्ल्यू सी परमिशन आवश्यकता नहीं कि दुई हजार हेक्टर केवल कागज कलम देखा अधिक कर नंबर वन अभियोग द्वितीय बेसी इंडस्ट्री को पानी दि जाऊँगी जो यार इंपैक्ट रही कहशा सरकार महानदी में उपर मुंडे बहुत बड़ा आंदोलन से सब अंचल शिल्प संगठन को सब पा दि जाए
राज्य सरकार मैंने राज्य शिल्पायन पानी नदी मान दौड़ दि जाए अन्य राज्य मान दि जाए तो आप विषय को एक एक कर स्पष्टता करते कौ राज्य नहीं कि आम राज्य शिल्पाई पा दे ये आम बैतरणी पानी को लेकिन बिवाद होने पिलेट प्लांट को ये पा दि जाए महानदी पा पारादीप रिफाइनरी को जाए पा नुआ कथा कौन सी जो कथा को मु बिल्कुल ओडिशा सरकार गोटे विषय सागर सहमत जो संपूर्ण तथ्य को सी छत्तीसगढ़ मागिच छत्तीसगढ़ संपूर्ण तथ्य को मगा जाऊ तेयासी मसीह जो चुक्ति होता है कौ राज्य केग पानी पाइब ताको आधार करके तेयासी मसीह हरिहर बाबू आप सांबादिकता कहते हैं तो मैट्रिक पास कर कलेज जाती से बर्ष कि तत्कालीन नेतृत्व जो भित्ति उपर आलोचना करता तेयासी मसीह यही भाग कारण ये भितर गुड़िया बहुत मानते मो भाया नुआ राजनीति कार्यकर्ता को गुड़िया तथ्य मुझे जानवापी पाइली जे जिते बड़े हीराकूद ड्याम बनी से तत्कालीन आम जो दूरदृष्टि संपन्न नेतृत्व सब ओडिशा थे विशेष करके डॉक्टर महताब नेतृत्व में सब कथा गुड़िकला पंडित नेहरू से देश प्रधानमंत्री से प्रकार तर्क आसी ओडिशार बना को रोकवाई ये प्रकल्प या जलसेचन जल विद्युत पीवा पा ये सब कथा को परे परे जोड़ा दी जाए तेयासी मसीह चुक्ति अनुसार जो राज्य को जितकी पा मिलवा कथा ताकूवा छत्तीसगढ़ आज केटकोचे पा दौर यार स्पष्टता हवा दरकार जो छत्तीसगढ़ शासन एवं तथ्य दब ओडिशा सरकार वैषयिक समीक्षा करने दरकार बिल्कुल स्पष्ट भाव ओडिशा रा हक को इंचे भी कंप्रोमाइज न करिवार स्टैंड नवा दरकार आज सरकार स्तर से कथा उठेबा दरकार उठेले बहुत भल कथा भाव सरकारी स्तर में आलोचना कथा समाधान होदि से नियम पड़ू ओडिशा रा मुख्यमंत्री गत काली भी मुझे विरोधी दल नेता जो प्रचेषा कले से प्रचेषा को ओडिशा रा मुख्यमंत्री करिवार आवश्यकता अच्छे जे छत्तीसगढ़ मुख्य छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री वक्तव्य को ओडिशा बीजेपी लोक मैंने निंदा कले आप स्पष्ट है ओडिशा रो सांसद मान जो आपको लोकसभा कथा उठेले आज केंद्र मंत्री ओडिशा रो अपेक्षा को सम्मान जनईकी छत्तीसगढ़ रो सरकार को निंदा कले स्पष्ट कले अभिमुख मु नम्रता सहकार कहना चाहूँगी आम स्पष्ट भाव ओडिया लोकंर हित भारतीय जनता पार्टी प्रतिबद्ध दुईट कथ निजे स्वीकार कले ये कहला पर आपरे भी मत काठगढ़ ठिया करने चाहते तो मोर कौन आपत्ति नहीं आप पूर्वाग्रह पारे आपे कहे छत्तीसगढ़ मुख्यमंत्री को ओडिशा नेतृत्व निंदा कर आपे कहे जे केंद्र सरकार छत्तीसगढ़ सरकार को आकट कर अस्पष्टता कौटी रहा जी राजनीति करार अच्छे तो अलग विषय ओडिशा हक दाबी कथा अच्छी भारतीय जनता पार्टी पूरा दायित्व गत काली दायित्व तो नहीं कही मूल विषय कौन आज या भर आलोचना करूज आप देखते जे हीराकूद गेट खोलिकी पा को तलमुंड को बहुत पड़े कारण हीराकूद डैम फुल वर्षा दिन में कौन असुविधा नन मनसून पीरियड रे पानी निरंतर भाव प्रवाहित हवा दरकार भारत सरकार तार दायित्व नहीं स्पष्ट कही आह्वान चाहिए मोर राजनीतिक प्रतिद्वंदी बंधु मान ये ओडिया सपक्षवादी तथ्य बोध हुए पार्लियामेंट्रे पा संपर्क के आलोचना कई कह नहानदी निरंतर भाव नन मनसून पीरियड में पा भी बह उमा भारती जी कहले बलियान भी कहले आप
स्वीकार करने परिस्थिति रही आपुंट जे केवल बिराड़ी मुह जा क्षीर पीदे कि जानपरें समस्त देखुं राजनीतिकरण करने जो आंदोलन करुच्ची पंद्रह जिला सी डब्ल्यू सी अफिस् सम्मुखें टीम जी छत्तीसगढ़ इस राजनीतिकरण मत लगुच बीजेडी जो मूल विषय गुड़िकर छी पड़े भगवान सदबुद्धि दिखाई जो जनता ये समर्थन कर आशीर्वाद कर लोक मान सुशासन दिं आपण खबर गणमाध्यम कल सन्या बेल देखु थी निर्भया ओडिशा भी हो शासक दल रही अंचल निरंतर भाव प्रभाव अंचल झील को अकथन अत्याचार कर हत्या करागला ओस्कार लाटेस्ट शासक दल एमपी माने जो कंपनी रो प्रमोटर थिले से कंपनी ओडिया लोक लुट कर जन किए गौड़ करे मोतीलाल गौड़ करे डॉक्टर अच्छा से फर्जरी गैजेट नोटिफिकेशन करदे से आप गत न्यूज बाहर मंत्री मानक व्यक्तिगत राइवलरी कारण मत बड़े पका कल नगड़ार कहानी आपण मैंने देखे निरीह लोक मान कंधमाल जिले गुड़ गुड़ मारदे आप उद्विग्न कहीं कौन प्रश्न पचारे तो उत्तर पूरा शुणा अपेक्षा रखते ए प्रकार घटना गुड़िक सरकार को एटिकार शासक दल को अड़ुआ पक प्रकार कथा निश्चित भाव मुह लुचे पड़ तेणु गोटे कथा को बदल प्रसंग को बदल अपचेषा मुझे भावुँ विशेष करोकू कथा बुझुच्च शेष प्रश्न पचारे चाहिए बर्तमान जो भाया राजनीति चलती बीजेपी बीजेडी महामी परिस्थिति आप देखिए पारादीप बरगढ़ केन्द्रमंत्री अटेखेगा मनुमुंडार बीजेपी कर्मी को माड़ मरा गला अनुगुल महामी परिस्थिति है तो ये गोटे बीजेपी बीजेडी भितर गोटे टसल आरंभ हो जाए कि जेहतु आम पंचायत निर्वाचन अच्छी गोटे पार्ट एनाथ पार्ट जो कह दिल्ली लेवल जो कहे पुणी बीजेपी बीजेडी भितर भल संपर्क भी चर्चा हो तो ये जो दुईटा ये गोटे आभिमुख्य आभिमुख्य टसल से मधुर संपर्क चर्चा प्रकृत कौन जेहतु आप राज्य नेता अच्छा से केन्द्रमंत्री अच्छा ये सब भितर बीजेपी बीजेपी टसल जेहतु मुझे समीक्षा सागे सहमत हो पारे जब आप बहुत तथ्य उपर समीक्षा करना कि आप भाव समीक्षा कर दिल्ली कथा कह स्पष्ट कर दिल्ली में पूरा विजु जनता दल सांसद मान विगत दुई सप्ताह है आम मंत्री नाँ से स्वाधिकार बहुत नोटिस आई पारे गोटे भितर ओटी गोटे न्यूज देखते भितर न्यूज देखते पीड़ा को लोकल आप व्यक्तिगत शत्रु आप समालोचना कले मोर आप व्यक्तिगत विरोधी होगा आपना दायित्व सामाजिक जीवन उपर भर कि न था समाज आगे जो कथा गुड़िक सत्य आज मो दृष्टि विजु जनता दल आम राजनीतिक प्रतिद्वंदी सागर किसी राजनीतिक अधिकार अच्छी लड़े करवा आम किसी राजनीतिक अधिकार दायित्व अच्छी लड़े करवा ये लड़े चली प्रतिद्वंदी चली प्रजातंत्र यहीटा ही आवश्यकता थीपे ओडिशा कितना टी अलग कथा आरंभ हो विशेष करके पुलिस प्रशासन शासक दल हाथ में कारण पुलिस प्रशासन को लगे ये टी मारपीट आरंभ कर पद्धा को किए जाए जहाँ पाखे लोक समर्थन था ये सब काम से मारते ना ये सब काम प्रजातंत्र तो आलोचना मुझे मत ओटीवी बंधु मैंने सब को प्रशंसा करने दरकार आमर भूल भट्टा को समालोचना करवा दरकार नुहे आम सहयोग करवा उचित नुहे यहाँ प्रजातंत्र अनुजाई नुहे ओडिशा ये बंधु मैंने असहिष्णु हो जाए क्षमता निशा टी अधिक आई कारण और विशेष कर जो भाया सब के कथा विशेष गरीब लोक पैसा लुट करवा निर्भया टू भाया घटना हवा पंदर षोह वर्ष शासन रहा भी नगरा भाया अंचल ओडिशा देखादबा ये जिते बड़े गणमाध्यम लोकलोचन करा ये शासक दल को व्यतीग्रस्त कर तेनालीरु अधिका गुंडा हंगामे जाऊँगी प्रजातंत्र गुंडा हंगामे कर लोक मानते लोक उत्तर दिखे महानदी में आप भूमिका आगे कम रही है जेहेतु आप केन्द्रमंत्री अच्छे गत काल प्रेस कन्फरेन्स कही ऊंचे भी स्वार्थ को दिखाई पार्ब ना तो कौन भूमिका रही आगे ये बद स्थित एक तो यार दुईट विषय स्पष्ट भाव मुझे चाहे
भारतीय जनता पार्टी गोटे श्वेत पत्र प्रकाश कर समीक्षा कर ज्ञानी भी कारण भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता सरकार भारतीय जनता पार्टी चली भागीदार केन्द्रमंत्री भाव हाँ स्वाभाविक मुझे कार्यकर्ता भाव अच्छे ओडिया लोक भाव अच्छे निश्चित तेनाली प्रश्न पचारे से प्रश्न मो ढंग उत्तर देवी ठीक लगे बुझे ना समाला मुंड प्रति स्वीकार करेंगे मो पाखे कौन विकल्प ना भारतीय जनता पार्टी श्वेत पत्र प्रकाश कर द्वितीय मूल जो विषय मूल विषय अण वर्षा दिन में पानी निरंतर भाव बढ़िया दरकार ये कथा को केन्द्र सरकार प्रतिश्रुति मूल कथा कौन सी बुझाणा हबार प्रश्न उठूना निश्चित भाव सहित विस्तृत भाव आलोचना करते केन्द्रमंत्री धर्मेन्द्र प्रधान महानदी बिवाद को लेकिन जॉइंट कंट्रोल बोर्ड हूँ बिवाद एक बाट तापर ट्रिब्यूनल आवश्यकता रही मत एवं से ओडिशा स्वार्थपाई गुंडी हूँ मूषार भूमिका निर्वाह करेंगे भुवनेश्वर कैमरा पर्सन अशोक हरिहर चंद।